तो गाइस जब स्विफ्ट गाड़ी आगे से लग जाती है तो देखो कैसी लगती है। ये हमारे अंकल की गाड़ी है और कल ये साइड से दूसरी गाड़ी में लग गई थी तो इनके बम्पर के नक्के टूट गए हैं और ये फेंडर में डेंट पड़ गया है और ये सारा दब गया है। अब हम इसको करेंगे ड्राई, डेंट, बम्पर रिपेयर और सारा काम। तो वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो गाइस फाइनली स्विफ्ट गाड़ी रेडी हो चुकी है जो हमारे पास आई थी। जैसे कि मैंने आपको बताया था जब गाड़ी लगती है तो कैसी लगती है स्विफ्ट, और जब गाड़ी तैयार हो जाती है तो फिर ऐसी लगती है स्विफ्ट। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में ज़रूर बताना आपको हमारा काम कैसा लगा।